नहीं जगता हूँ, बातें करता हूँ मैं। उसका जो हम लोगों ने बुकिंग नहीं किया था, तो बोला कि भैया कोई दिक्कत तो नहीं है, सब आराम से हो गया। मैंने कहा भैया बहुत बढ़िया, बहुत जेन्युइन पर्सन हो, लूटे नहीं हो हमको तुम। तो कह रहा हाँ भैया हम यही चाहते, पहले हमने दिल्ली में बिजनेस किया था, हमारा ख़राब हो गया लॉकडाउन में ये हो। मैंने कहा अगली बार समर में आना, मैं तुमको ही फ़ोन करूँगा, मैं नंबर सेव कर लिया हूँ। खूब गोली दे दी मैंने भी। भाई साहब क्या स्नोफॉल हो गया, हमारे रूम से दिख रही है स्नोफॉल। दिस
एंड दिस, ये है हमारा रूम और ये है स्नोफॉल। ये राजू, ए राजू, ये राजू, हट रे, अमन हट। बहुत आड़। ये देखिए जी, कितनी स्नो पड़ रही है। हो गया। फिर से स्नोफॉल शुरू हो गई। वो छोड़, ऊपर देख। अरे ये किसी में घुसना आ जाए। भाई साहब, पहली बार बर्फ देखने में थोड़ा थोड़ा एक्साइटेड हूँ। मैं बार बार कैमरा उठा लेता हूँ।